ये बिल्ली मछलियों को देखना इतना पसंद करती थी जैसे वो खुद मछली बनके पानी में रहना चाहती है। और जब उसके ओनर ने देखा तो उसने सोचा क्यों ना बिल्ली को एक यूनिक सरप्राइज दिया जाए। तो फिर उसने बिल्ली का साइज नापा और कांच की शॉप पर चली गई, जहाँ वर्कर ने बिल्कुल सेम साइज का शीशा काट के 2 रास्ते बना दिए ताकि बिल्ली आराम से अंदर बाहर जा सके। और जब सारे शीशे मिला दिए तो एक मस्त एक्वेरियम बन के रेडी हो गया। लेकिन रेडी होने के बाद भी लड़की ने सोचा कि इसमें कुछ तो कमी है, इसीलिए उसने खुद वो कमी पूरा करने के लिए एक फैसला किया। उसने लकड़ी के टुकड़े को चिपका के एक मजबूत स्टैंड बना दिया, फिर उसे अच्छे से पॉलिश करके एक्वेरियम के साथ चिपका भी दिया और उसके अंदर रेती और खिलौने सजा के पानी भी भर दिया। और जब उसके अंदर बिल्ली गई तो सच में वो इतनी खुश थी जैसे कोई इसका सपना पूरा हो गया।